إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلي عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم نحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. انتہائی واجب الاحترام گرامی قدر سامعین, ہمارے ایک بھائی نے سوال کیا تھا ایصال ثواب سے متعلق کہ اس کی تھوڑی سی وضاحت فرما دی جائے کہ ایصال ثواب کی شرعی حیثیت کیا ہے اور کتاب و سنت سے کیا ایصال ثواب ثابت ہے کہ نہیں ثابت. تو اس حوالے سے انشاءاللہ العزیز میں تھوڑی سی گفتگو کروں گا. اللہ جل شانہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو جو ہے وہ امت مسلمہ کی ہدایت کا ذریعہ اور سبب بنائے. ایک بات ذہن نشین فرمائیں کہ عبادات جو ہیں وہ مختلف قسم کی ہیں. بعض وہ عبادات ہیں جن کو جانی عبادات کہا جاتا ہے, بعض مالی عبادات ہیں, اور بعض عبادات جو ہیں وہ جانی اور مالی دونوں طرح کی ہیں. تو شریعت اسلامیہ میں, کتاب و سنت میں دونوں طرح کی عبادت, عبادت جانی ہو مالی ہو بدنی ہو یا جانی مالی دونوں عبادات ہوں. بدنی عبادت جیسے نماز ہے روزہ ہے, اور مالی عبادت جیسے صدقات ہیں, اور جس میں مال بھی خرچ ہو بدن بھی استعمال ہو وہ حج کی عبادت ہے. تو ان تمام قسم کی عبادات کا ثواب جو ہے وہ میت کے لیے پہنچنا یہ ثابت ہے. تو جب اصولی بات یہ ہے کہ جب جانی عبادت کا ثواب بھی میت کے لیے پہنچنا ثابت ہے, مالی عبادت کا ثواب بھی میت کے لیے پہنچنا ثابت ہے, تو اس میں پھر جانی اور مالی عبادات ساری شامل ہیں. کسی خاص ایک چیز کا مطالبہ کرنا کہ مجھے یہ تم دکھاؤ کہ جو ہے سورۃ تغابن پڑھیں گے تو اس کا ثواب ہوگا کہ نہیں ہوگا, یا آپ یہ بتائیں کہ ہم جو ہے یہ فلاں دن میں یہ کام کریں گے یا فلاں اتنے روپے صدقہ کریں گے, 10,000 روپے صدقہ کریں گے تو اس کا ثواب ہوگا کہ نہیں ہوگا. مجھے 10,000 کا لفظ کتاب و سنت سے دکھایا جائے. تو یاد رکھیں, شریعت نے اصول سمجھا دیے بتا دیے, صدقے کا ثواب بھی بتلا دیا, جان کا ثواب, بدنی عبادت کا بھی ثواب مل کے بارے بھی بتا دیا کہ بدنی عبادت کا ثواب پہنچایا جائے تو پہنچتا ہے, مالی عبادت کا ثواب پہنچایا جائے تو پہنچتا ہے, صدقات کا ثواب پہنچتا ہے. تو اب جتنی قسم کے صدقات ہوں گے سب کا ثواب پہنچے گا, اور جتنی عبادات ہوں گی سب کا ثواب جو ہے وہ میت کو پہنچ سکتا ہے. سو سب سے پہلے اب اس سے خاص مطالبہ کرنا, جی اب مجھے قرآن پاک کی جو ہے وہ ایصال ثواب بتایا جائے کہ قرآن پڑھنا کہاں سے ثابت ہے. بھئی جب شریعت نے ایک اصول دے دیا ہے تو اس اصول کے تحت جو ہے یہ ایصال ثواب ہوگا, اور اس اصول کی بنا پر جو ہے وہ ایصال ثواب ثابت ہو جائے گا. لیکن الحمدللہ میں قرآن پاک کی آیات بھی پڑھتا ہوں, احادیث بھی آپ کو سناؤں گا, اور پھر انشاءاللہ العزیز اکابرین امت کے اقوال بھی آپ حضرات کے سامنے پیش کروں گا,
ताकि मसले में किसी किस्म का कोई गुबार न रह जाए। सबसे पहले कुरान पाक में सूरह हशर में अल्लाह जल्ला शानहु इरशाद फरमा रहे हैं, वल्लज़ीना जाऊ मिन बादिहिम यकूलूना रब्बना अग़फिर लना वली इख़वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान वला तजअल फ़ी क़ुलूबिना ग़िल्लन लिल्लज़ीना आमनू रब्बना इन्नका रऊफुर रहीम। सूरह हशर की आयत नंबर 10 है। इसमें अल्लाह जल्ला शानहु इरशाद फरमा रहे हैं, वल्लज़ीना जाऊ मिन बादिहिम, और वो लोग जो आए इनके बाद, यकूलूना, वो कहते हैं, रब्बना, ए हमारे रब, इग़फिर लना, तू बख्श दे हमें, वली इख़वानिना अल्लज़ीना, और हमारे उन भाइयों को भी बख्श दे, सबक़ूना बिल ईमान, जो हालत ईमान में फ़ौत हो चुके हैं। सबक़ूना, हमसे सबकत ले गए हैं, बिल ईमान, ईमान की हालत में। वला तजअल फ़ी क़ुलूबिना, और मत बना हमारे दिल में, ग़िल्लन, खोट, लिल्लज़ीना आमनू, ईमान वालों का। रब्बना, ऐ हमारे रब, इन्नका रऊफुर रहीम, बेशक तू रऊफुर रहीम है, बख्शने वाला और रहम करने वाला है। आयत मुबारका में वाज़े है कि ईमान वालों के लिए दुआ करना उनको नफ़ा देता है। कुरान पाक में जो ईमान वाले फ़ौत हो जाएं उनके लिए दुआ करना ये साबित हो रहा है, और ला महला उनके लिए दुआ करना जो है ये उनके लिए बाइस मगफरत होगा और बाइस दर्जात बुलंदी दर्जात होगा। तो दुआ करना ये बदनी इबादत है। अब इस बदनी इबादत का नफ़ा जो है वो ईमान वाले मैयत को होता है। तो इसलिए अहले सुन्नत वल जमात का इजमा है कि अगर दुआ की जाए अमवात के लिए, मोमिनीन के लिए, मुस्लिमीन के लिए, तो उसका नफ़ा जो है वो उनको पहुंचता है। तो ये कुरान पाक की इस आयत से साबित है। इसी तरह सूरह इब्राहीम में जो दो आयतें हैं 40 और 41, रब्बी जालनी मुकीम अस्सलाति व मिन ज़ुर्रियती रब्बना व तक़ब्बल दुआ रब्बना अग़फिरली वली वालिदैया वलिल मुमिनीन यौम यक़ूमुल हिसाब, कि इसमें अपने लिए दुआ है मगफरत की, वालिदैन के लिए और तमाम मोमिनीन के लिए, वो मोमिनीन फौत हो जाएं या क़यामत की सुबह तक जो आएंगे, सब के लिए जो है वो दुआए मगफरत है, और वालिदैन के लिए कि जो वालिदैन दुनिया से जा चुके हों ईमान की हालत में, तो उन सब के लिए दुआ करना, आम मोमिनीन के लिए मगफरत की दुआ करना, ये उनके लिए बाइस मगफरत होता है। तो ये ज़िंदा लोगों की आमाल से मैयत को जो है वो सवाब पहुंच रहा है और मैयत को नफ़ा पहुंच रहा है, ये कुरान पाक की आयात से साबित हो रहा है। और इसी तरह सूरह तौबा में सूरह नंबर 9 और आयत नंबर 103, उसमें अल्लाह जल्ला शानु फरमा रहे हैं, खुद मिन अमवालिहिम सदका तुताहिरहुम व तुज़क्कीहिम बिहा वसल्ली अलैहिम इन्ना सलाता का सकनुल लहुम, के और आप इन पर नमाज़ पढ़िए, बेशक आपका नमाज पढ़ना इनके लिए बाइस सुकून है, बाइस रहमत है। तो मैयत के लिए यहाँ नमाज जनाजा की बात हो रही है कि जब मैयत के लिए नमाज मैयत पर नमाज जनाजा पढ़ी जाती है तो उससे मैयत को नफ़ा पहुँचता है, फ़ायदा पहुँचता है। तो ज़िंदा के अमल से मैयत को फ़ायदा पहुंचना ये कुरान पाक से ही साबित हो गया। और मैयत की जो दुआ की जाती है, अल्लाहुम्मा अग़फिर ली हय्यिना व मय्यतिना व शाहिदिना व गायबिना व सगीरिना व कबीरिना व ज़करिना व उन्साना, तो सब के लिए दुआ की जाती है। तो अब जो नमाज जनाजा का नफ़ा और फ़ायदा मैयत को पहुँचता है, तो इससे भी मालूम हुआ कि ज़िंदा के अमल से मुर्दा को नफ़ा पहुंचता है। वो ज़िंदा का अमल बदनी इबादत का सबूत हो गया कुरान पाक से कि बदनी इबादत की जाए तो उसका नफ़ा जो है वो मैयत को पहुंचता है। अब इसमें किसी किस्म के कोई इनकार की गुंजाइश नहीं है। अब बदनी इबादत में जो है वो रोज़ा भी है, तो रोज़े का सवाब भी जो है वो अगर मैयत की तरफ से रोज़ा रखा जाए तो उसका सवाब भी मैयत को पहुंचता है। हज़रत उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा से रवायत है कि अन्ना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा,
मातावा अलैहि सियामुन साम अनहु वलीयुहू, कि जो शख्स फोत हो जाए और उस पर रोज़े हों तो उसका वली उसकी तरफ से रोज़ा रख सकता है। तो जब उसका कोई वली उसकी तरफ से रोज़ा रखेगा तो ला महल्ला उसको रोज़ा का सवाब पहुँचेगा, और उसके तरफ से रोज़ा रखने की वजह से मैयत को जो है वो राहत और सुकून मिलेगा। तभी तो उसकी तरफ से रोज़ा रखने का फ़ायदा है, वरना महज रोज़ा रखना तो इसमें कोई ऐसी बात नहीं थी। बात यह है कि मैयत की तरफ से रोज़ा रखा जाए तो उसको नफ़ा पहुँचता है। ये सही बुखारी शरीफ की रवायत है और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने इस पर बाब कायम किया, बाब मन माता व अलैहि सौमुन, कि कोई अगर शख्स मर जाए और उस पर रोज़ा हो तो इस बाब में, और हदीस नंबर 1851 है। इसी तरह सही मुस्लिम में यह हदीस है, सुनन अबी दाऊद में यह हदीस मुबारक है, और सुनन कुबरा लिन नसाई में भी यह हदीस मुबारक मौजूद है। इस तरह और बहुत सारी किताबों में यह हदीस है। तो बहरहाल इससे ये पता चला कि अगर मैयत की तरफ से रोज़ा रखा जाए, बदनी इबादत की जाए, तो मैयत को उसका सवाब पहुंचता है। कुरान पाक की आयत से, फिर उसके बाद सही बुखारी शरीफ की जो है वो हदीस मुबारक से ये चीज़ साबित हो गई। फिर उसके बाद हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से एक और रवायत है जिसमें आता है, अन आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा अन्ना रजुलन काला लिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्ना उम्मी उफ तुलितत नफ्सुहा व अज़ुन्नुहा लौ तकल्लमत तसद्दकत फहल लना अजरुन इन तसद्दकतु अन्हा काला नाम। ये सही बुखारी शरीफ में ये रवायत मौजूद है, और इसी तरह सही मुस्लिम में इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ने बाब कायम किया, बाब वसूल सवाब सदकात इलल मय्यिती, के मय्यत को जो है वो सदकात का सवाब पहुंचता है। इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ने ये बाब कायम किया, और इसी तरह ये रवायत जो है वो सुनन अबी दाऊद में, सुनन नसाई में और दीगर किताबों में ये रवायत मौजूद है। इस रवायत में है क्या? इस रवायत में ये है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक शख्स हाजिर हुआ और अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी वालदा अचानक फोत हो गई, और मेरा ख्याल है, व अज़ुन्नुहा, मेरा ख्याल ये है कि अगर लो तकल्लमत, अगर वो गुफ्तगू करती, यानी अगर उनको गुफ्तगू का मौका मिलता और वो ज़िंदा रहती, बोल सकती, को कलाम कर सकती, तो सदका की अदायगी का हुक्म करती, तसद्दकत, तो ज़रूर कुछ ना कुछ सदक़े की वसीयत वगैरह करती। तो अब उन्होंने सवाल किया, फहल लना अजरुन इन तसद्दकतु अन्हा, तो क्या हल लहा फहल लहा अजरुन, तो क्या लहा उसके लिए, मेरी वालदा के लिए जो फोत हो गई हैं, उनके लिए कोई अजर होगा, इन तसद्दकतु अन्हा, अगर मैं उनकी तरफ से सदका कर दूं। तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? अब यहाँ ये बात जहन नशीन फरमाए कि अगर मैयत को जिंदा के अमल का कोई नफा नहीं होता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी यही आयत पढ़ते, अल्लैसा लिल इंसान इल्ला मा सा, कि इंसान के लिए तो वही कुछ है जो उसने कर लिया, तो इंसान के जो है वो अमल मुनक़ते हो जाते हैं। तो अब मैयत की तरफ से तुम जो मर्जी करो, उसको कुछ कोई फ़ायदा नहीं होना। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जवाब नहीं दिया, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नाम, कि हाँ बिल्कुल उसको अजर पहुँचेगा अगर तू उसकी तरफ से कोई सदका करेगा। तो ये वाज रवायत आ गई, इसमें माली सदका करने का जो है वो तذکرہ मौजूद है कि अगर कोई मैयत की तरफ से माल खर्च करे तो उसका नफ़ा भी उसको पहुँचता है। इसी तरह हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से एक और रवायत सही मुस्लिम में और सुनन अबी, सही मुस्लिम की हदीस नंबर है 1967, सुनन अबी दाऊद में, बाब मा युस्तहब्बु मिन अज़्ज़हाया,
ये और मुसनद अहमद में, सही इबन हिब्बान में, मुसनद अबी अवाना में और दीगर हदीस की किताबों में ये हदीस मुबारका मौजूद है। क्या है कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कुर्बानी की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्बानी की, क्या क्या फरमाया, वह अखदल कबशा फ़ाज जाहू सुम्मा ज़बाहू सुम्मा काला बिस्मिल्लाह अल्लाहुम्मा तकब्बल मिन मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन व मिन उम्मति मुहम्मदिन सुम्मा ज़हाबी, के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर उस बकरे को ज़िबा किया अल्लाह का नाम लेकर और कहा या अल्लाह इसको कबूल फरमा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल की तरफ से और उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से इसको अपनी बारगाह में कबूल फरमा। सुम्मा जहाब ही ये दुआ मांगी और फिर उसको ज़िबा कर दिया। तो अब देखें इसमें कुर्बानी का जो है, कुर्बानी में पूरी उम्मत को शरीक किया, बकरा जो है उम्मत की तरफ से कुर्बान करने या उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से कुर्बान करने का मतलब क्या था कि उम्मत मुहम्मदिया को इसका सवाब पहुंच जाए। तो ये इन रिवायात से साफ मालूम हो गया कि इबादत चाहे बदनी हो चाहे इबादत माली हो उसका सवाब जो है वो मैयत को पहुंचता है। अब इसमें जो इबादत बदनी आएंगी उसका भी पहुंचेगा, जो माली इबादत आएंगी उसका सवाब भी पहुंचेगा। अब फिर उसके बाद हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है, हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है, अन्न मरात मिन जुहैना था जाअत इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, के एक औरत जुहैना कबीला की नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई, फकालत और आकर अर्ज करने लगी, इन्ना उम्मी नजरत अन तहुज्जा, के मेरी वालदा ने ये नज़र मानी थी कि वो हज करेंगी, फलम तहुज्जा पस वो हज ना कर सकें, हत्ता मातत यहाँ तक कि वो फोत होगी, अफा अहुज्जू आनहा तो क्या मैं उनकी तरफ से हज कर सकती हूँ, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया। काला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नाम जी हाँ, हुज्जी अनहा तू अपनी वालिदा की तरफ से हज कर ले। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको मिसाल देकर फरमाया, अरअयती लौकाना अला उम्मी की दैनुन, के ए औरत तू मुझे ये बता कि अगर तेरी वालदा पर कर्जा होता, अकुंती काजियतन तो क्या तू उसको पूरा उसको अदा करती, कर्जे को उतारती, तो जाहिर है कर्जे को उतारती। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उक्ज़ुल्लाह फल्लाहु अहक्कु बिल वफा, के अल्लाह ताला का भी हक अदा करो। ये भी गोया के कर्ज था जो आपकी वालदा के ज़िम्मे था, तो अल्लाह ताला ज़्यादा हकदार है कि उसका कर्ज़ा उतारा जाए। तो वालदा की तरफ से हज करना, और हज में दोनों इबादतें हैं, जानी इबादत भी है और माली इबादत भी है, तो दोनों इबादतें शामिल हाल हों तो उसका सवाब भी जो है वो मैयत को पहुंचता है। अच्छा जी, ये भी वाज़े हदीस, हदीस मुबारका, और ये जो हदीस मुबारका ये भी बुखारी शरीफ की है, बाबुल हज व नज़ूर यानिल मय्यती, हज और नज़र जो है वो मय्यत की तरफ से, ये बाब वर राजुलु यहुज्जु अनिल मरअती, और बाब आदमी जो है वो औरत की तरफ से हज कर सकता है, इस बाब के तहत लेकर आए, हदीस नंबर 1754। और सुनन नसाई में भी ये हदीस पाक मौजूद है, हज अनिल मय्यत, के मय्यत की तरफ से हज, के अगर मय्यत ने नज़र मानी हो तो उसकी तरफ से हज किया जा सकता है, और सही इब्न खुज़ामा में भी ये हदीस पाक मौजूद है। फिर उसके बाद सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु से एक और हदीस मुबारका है, वो क्या है, अन्न सअद बिन उबादत रजी अल्लाह तआला अन्हुमा तुवफियत उम्मुहु वहुवा गाइबुन अन्हा, के हजरत सअद बिन उबादा रजी अल्लाह तआला अन्हु की वालदा का इंतकाल हो गया, वहुवा गाइबुन अन्हा और वो उस वक़्त मौजूद ना थे, फ़काल या रसूल अल्लाह, उन्होंने अर्ज़ किया अल्लाह के नबी
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन उम्मी तुवफ़ियत व अना गाइबुन अनहा। या रसूलल्लाह, मेरी वालदा का इंतकाल हो गया, मैं पास नहीं था। अयनफाउहा शैयुन, क्या उनको कोई चीज़ नफ़ा देगी? इन तसद्दक़तु बिही अनहा, अगर मैं कोई सदका उनकी तरफ से कर दूँ। तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, काला फ़इन्नी उशहिदुका अन्ना हाइती अल-मिखराफ़ा सदक़तुन अलैहा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, काला नाम, बिल्कुल उनको नफ़ा देगी। तो जो भी सदका करेगा तो उनको जो है वो उसका नफ़ा पहुँचेगा। तो फिर हजरत साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अर्ज़ किया कि मैं आपको गवाह बनाकर कहता हूँ कि मेरा एक बाग है जिसका नाम है मिखराफ, मिखराफ नामी बाग था। तो उन्होंने अर्ज़ किया, रसूलल्लाह, ये मैं उस सदका करता हूँ, अपनी वालदा के साले सवाब के लिए उसको सदका करता हूँ। तो ये सदक़े का साले सवाब भी ये मैयत की तरफ से हो जाता है। फिर उसके बाद एक और रवायत, अन इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा, अन्ना रजुलन काल या रसूलल्ला इन्ना उम्मी तुवफ़ियत अयनफाउहा इन तसद्दक़तु अन्हा, कि एक आदमी ने अर्ज़ किया, रसूलल्ला, मैं अपनी वालदा की तरफ से सदका करूँ तो उनको नफ़ा पहुँचेगा। तो उन्होंने कहा, जी, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बिल्कुल पहुँचेगा। यह तर्मीज़ी बाबु माजा फिस सदकाति अनिल मय्यिती, कि मय्यित की तरफ से सदका करने से उसको सवाब पहुँचता है, इस बाब के तहत ये हदीस लेकर आए। इसी तरह अबू दाऊद में भी यह हदीस मौजूद है, मुसनद अहमद में भी यह हदीस मुबारक मौजूद है। फिर इसी तरह हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु से एक और रवायत रोज़े से मुतालिक भी है, कि एक शख्स ने पूछा, एक औरत ने पूछा कि मेरी वालदा पर कुछ रोज़े थे तो अब मैं क्या करूं, उनकी तरफ से रोज़ा रखूं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बिल्कुल रखो। तो मतलब ये है कि रोज़े का सवाब भी जो है वो मैयत को पहुंचता है। ये सही मुस्लिम की ये रवायत है। और इसी तरह कर्ज़े से मुतल्लिक पूछी गई बात, के रोज़े से मुतल्लिक एक और रवायत हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से ही एक और रवायत सुनन कुबरा नसाई में, उसमें भी यही है कि अगर रोज़ा मैयत की तरफ से रखा जाए तो उसका उसको फ़ायदा पहुँचेगा। सही इबन हिब्बान में एक रवायत और मुसन्नफ़ इबन अभी शैबा में भी ये रवायत मौजूद है, कि एक शख्स आया, जा रजुलुन इलन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़काला इन्ना उख्ती मातत वलम तहुज्जा अफा अहुज्जु अनहा। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी बहन फोत हो गई तो क्या वो हज नहीं कर सकी, मैं उनकी तरफ से हज कर लूँ? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बिल्कुल आप उनकी तरफ से हज कर लें। ये इसी तरह एक और रवायत इसी मज़मून की, के हज जो है वो मैयत की तरफ से किया जाए, हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से ही सुनन नसाई में, मौजमुल औसत तबरानी में, इसी तरह मौजमुल कबीर इमाम तबरानी रहमतुल्लाह अलैह की रवायत में। तो ये तमाम अहदीस जो हैं ये सही अहदीस हैं, और इससे ये पता चल रहा है कि मैयत के लिए जो है वो जानी इबादत की जाए, बदनी इबादत की जाए तब नफ़ा पहुंचता है, और माली इबादत की जाए तब नफ़ा पहुंचता है। अब शोबुल ईमान इमाम बहकी रहमहुल्ला की किताब है, उसमें एक रवायत मौजूद है, अन इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु काला काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मल मय्यितु फी कब्रिही इल्ला यशबहुल गरीक अल मुतहव्विब ينتظر دعوة من أب أو أم أو ولد أو صديق ثقة فإذا لحقته كانت أحب إليه من الدنيا وما فيها وإن الله لا يدخل على أهل القبور من دعاء أهل البر أمثال الجبال وإن هدية الإحياء أحياء للأموات الاستغفار لهم والصدقة عنهم شعب الإيمان। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कब्र में मैयत की मिसाल डूबने वाले और फरियाद करने वाले की तरह है।
डूबने वाला जिस तरह कोई शख्स डूब रहा हो और वो अपने हाथ पांव मारता है और देखता है कि कोई मुझे बचा ले, कोई मुझे बचा ले डूबने से, या कोई मुसीबत ज़दा जो है वो किसी को पुकार रहा हो, तो मैयत की भी यही मिसाल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, यंतज़िरु दावतम मिन अबिन औ उम्मिन, कि वो अपने माँ बाप, बहन भाई, भाई दोस्त की दुआओं का मुंतज़िर रहता है कि उनकी तरफ से मुझे कुछ हदिया आ जाए। तो बस जब उसे दुआ पहुँचती है तो वो दुआ उसे दुनिया जहान की हर चीज़ से महबूब होती है। और फिर आगे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक अहले दुनिया की दुआ से अल्लाह ताला अहले कुबूर को पहाड़ों के बराबर अजर अता फरमाता है। मुर्दों के लिए जिंदों का बेहतरीन तोहफा उनके लिए इस्तिगफार और सदका करना है। तो ये भी एक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत का ही एक सिलसिला है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत से अल्लाह जल्ला शानुहू ने इस उम्मत में ये इस चीज़ को वाज़े फरमा दिया और खोल कर बयान फरमाया कि जो है मैयत के लिए अगर कोई दुनिया से चला जाता है तो फिर भी उसके जाने के बाद उसकी गुनाहों की तलाफी का सबब बन सकता है और उसके रफ़े दर्जात का जो है वो जिंदा लोग सबब बन सकते हैं। तो ये नज़रिया रखना कि मुर्दे के लिए कुछ और अमल नहीं है, जो उसने कमाया था बस सिर्फ़ उसको वही मिलेगा, और जो अहले दुनिया है, जो दुनिया में ज़िंदा लोग हैं, उनका अमल उनके लिए बेकार है और उससे उसको कोई नफ़ा नहीं देता, ये बिल्कुल किताब व सुन्नत के ख़िलाफ़ है, जैसा कि रिवायात में अर्ज़ कर रहा हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अहले सुन्नत वल जमात का जो मौक़िफ़ है वो किताब व सुन्नत की बुनियाद पर है, और ये किताब व सुन्नत असलहा साबित व फ़रऊहा फ़िस समा की मिसाल है कि इसकी जड़ जो है वो मजबूत है और इसकी जो है वो शाखें फैली हुई हैं और पूरी दुनिया में इसका जो है वो नफ़ा आम है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से फिर रवायत सही मुस्लिम से नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या है हदीस समात फरमाया, अन्ना राजुलन क़ाला लिन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्न अभी माता व तरका मालन वलम यूसी, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे बाप फोत हो गए, उन्होंने माल छोड़ा और कुछ वसीहत नहीं की, फहल युकफ़िरु अन्हु अन तसद्दका अन्हु, क़ाला नाम। तो उन्होंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, अगर उनकी तरफ से सदका करूं तो क्या उनकी गुनाहों का कफारा बन जाएगा, उनको नफ़ा होगा? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बिल्कुल नफ़ा होगा। क़ाला नाम। इसी तरह और बहुत सारी अहादीस में सदक़े का सवाब जो है वो मैयत को पहुंचना मज़कूर है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से एक रवायत है तिरमिज़ी शरीफ में, सुनन इब्ने माजा में और सही इब्ने खुज़ैमा में, क्या है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मा माता वाले ही सियामु शारिन फल युताम अनहु मकाना कुल्ली योमिन मिस्कीनन, कि जिस पर रोज़े हों और वो फोत हो जाए तो उसकी तरफ से जो है मसाकीन को खाना खिलाया जाए, तो इसका भी नफ़ा उसको पहुँचता है। और इसी तरह हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मा अला अहदिकुम इदा तसद्दका बिसदकतिन तत्वअन फयजअलुहा अन अबवैही यकूनु लहुमा अजरुहा वला युनक़सु मिन अजरिही शै। ये अल मुअज्जमुल औसत इमाम तबरानी रहमतुल्लाह अलैह की किताब और मजमा ज़वैद अलामा हैसमी रहमहुल्लाह की किताब, उसमें है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर कोई शख्स नफली सदका करे और इसका सवाब वालदैन को हदिया कर दे तो वालदैन को इसका सवाब पहुंचता है, और इस सवाब सदका करने वाले के सवाब में से कुछ कमी नहीं की जाती। ये हो गया। और फिर एक और रवायत सैयदना अली अल मुर्तजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से, हज़रत हनश عن حنش قال رأيت عليا يضحي بكبشين فقلت له ما هذا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انہوں نے دیکھا کہ وہ
कुर्बानी कर रहे थे दो बकरों की, तो मैंने कहा कि माँ हाजा, ये क्या है? फकाला, तो उन्होंने फरमाया, इन्ना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औसानी अन उज़ाहिया अनहु फअना उज़ाहिया अनहु, कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे वसीयत फरमाई थी कि मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से कुर्बानी किया करूं, बस मैं एक कुर्बानी नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तरफ से कर रहा हूं। अब देखें ये सारी रिवायात, ये अबू दाऊद की रिवायत है और मुसनद अहमद, मुसनद अबी याला, मुस्तदरक हाकिम में ये रिवायतें मौजूद। तो इससे, इन रिवायात से ये मालूम हुआ कि अगर जानी बदनी इबादत का सवाब पहुंचाया जाए तब मैयत को पहुंचता है, माली इबादत का सवाब पहुंचाया जाए नफली हो इबादत तो नफली इबादत का सवाब जो है वो मैयत को पहुंचता है। अब इसमें सारी चीज़ें आ जाएंगी, कोई सुबहान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह दुरूशी पढ़े, जिक्र अज़कार करे और इसी तरह मैयत के लिए दुआ करे, उसके लिए कोई सदका कर दे, तो ये तमाम चीज़ें जो हैं वो उसको पहुंचती हैं। इसी तरह कुरान पाक की तिलावत करने का सवाब भी उसको पहुंचेगा, क्योंकि ये भी एक बदनी इबादत है और बदनी इबादत का सवाब जो है वो मैयत को पहुँचता है। और सदक़े का सवाब मैयत को पहुंचना अहादीस से साबित है, जैसा कि मैंने पीछे अर्ज किया। और हर नेकी सदका है, हदीस पाक में आता है कुल्लु मारूफ इन सदाकातुन, हर नेकी सदका, इस पर बहुत सारी रिवायात हैं कि हर नेकी सदका है, हर नेकी सदका, इस पर बहुत सारी रिवायात हैं, वो भी मैं रिवायात नहीं पढ़ता। तो मालूम हुआ कि हर नेकी सदका है और सदके का सवाब जो है वो मैयत को पहुंचता है। कुरान पढ़ा जाए, दुरूशी पढ़ा जाए और जिक्र अजकार किए जाएं, ये भी सदकात में आते हैं, और इसका सवाब मैयत को पहुंचाया जाए तो बिल्कुल पहुंचता है। इसमें ऐसी कोई बात नहीं है कि भाई ये कहना कि भाई ये रवायात ज़ईफ़ हैं, भाई कोई ज़ईफ़, उसूल मुहद्दिसीन के एतबार से तमाम रवायात सही हैं। अब बुखारी और मुस्लिम की अक्सर रिवायात मैंने पढ़ी हैं, सह सित्ता की सारी रिवायात सही हैं, और जो मज़मून कुरान पाक से साबित हो, सही अहादीस से साबित हो, और अगर उस मज़मून की कोई, अगर कोई सनद ज़ईफ़ सनद से भी कोई हदीस साबित हो तो वो भी मकबूल होती है, क्योंकि जो असल मज़मून है वो तो किताब व सुन्नत से साबित है और इजमाए उम्मत से भी साबित है। तो लिहाजा चाहे कुरान पाक की तलावत की जाए, दुरूशी पढ़ा जाए, दुआ पढ़ी जाए, सब का सवाब जो है वो मैयत को बिला शक और शुबा पहुंचता है। अब कुछ रिवायात मैं और अर्ज कर देता हूँ जिसमें कुरान पाक की भी तस्री मौजूद है। हदीस पाक में आता है, قال سمعت عطاء بن ابي رباح يقول سمعت ابن عمر رضي الله تعالى عنه, عطاء بن ابي رباح رحمه الله فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو سنا, وہ فرما رہے تھے, سمعت النبي صلی اللہ علیہ وسلم, کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے فرماتے ہوئے سنا, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या बात इरशाद फरमाई, اذا مات احدكم فلا تحبسوه, जब तुम में से कोई शख्स फोत हो जाए तो उसको रोके ना रखो, वअसरिउ बिही इला कब्री, उसको जल्दी से उसकी कब्र तक पहुंचा दो, वल यकरा इंदा रासिही बिफातिहतिल किताब, और उसके सरहाने जो है फातिहतुल किताब पढ़ी जाए, किताब की शुरू की आयात पढ़ी जाए किताबुल्लाह की, वाइंदा रिजलैही बिखातिमतिल बकरा बकरा, और उसके पाओं की तरफ जो है वो सूरह बकरा की आखिरी आयात पढ़ी जाए। ये अलमौजमुल कबीर जिल्द 12 सफ़ा 444 में यह रवायत मौजूद है, और यही रवायत जो है वो और भी किताब में मौजूद है। मिसाल के तौर पर यही रवायत अल अमर बिल मारूफ व नहय अनिल मुनकर, अबू बकर बिन खलार रहिमहुल्ला मुहद्दिस हैं, तो उन्होंने भी इस हदीस को जो है वो अपनी सनद के साथ ज़िक्र फरमाया है कि पाँव की तरफ भी कुरान पढ़ना साबित है और सर की तरफ भी कुरान पाक पढ़ना ये साबित है। फिर उसके बाद एक और रवायत हजरत अब्दुर्रहमान बिन आला, उनसे रवायत, काला काल अली अभी या बुनैया, उन्होंने अपने वालिद को जो है वो वसीयत फरमाई कि इदा मितु फल हदली लहदन फ़ाइदा वजातनी फी लहदी फकुल,
उन्होंने कहा कि जब मैं फोत हो जाऊं तो मेरे लिए लहद तैयार करना, और जब तुम मुझे लहद में रख दो फकुल तो कहना बिस्मिल्ला वाला मिल्लती रसूलिल्ला, कि अल्लाह के नाम से और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिल्लत पर, उनके दीन पर जो है वो आपको दफन कर रहा हूँ। सुम्मा सुन्नत तो राब अलै यसन्नन, फिर मट्टी गिरा देना मुझ पर। सुम्मा करा इंदा रासी, फिर मेरे सर की जानिब जो है बिफातिहतिल बकरा, सूरह बकरा की आयात पढ़ना। व खातमतिहा, और सूरह बकरा की यानी पहली आयात और सूरह बकरा की आखिरी आयात जो है तुम पढ़ना। फ़ाइन्नी समेतु रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूलु ज़ालिका, क्योंकि मैंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसी तरह फरमाते हुए सुना था। यह रवायत तबरानी कबीर में है और इसके जो है वो सारे रावी सिका हैं। अल्लामा हैसमी रहमतुल्लाह अलैह ने मजमा ज़वायद में कहा है कि रिजालुहुम मुवस्सकूना, यानी इसके रावी सारे सिका हैं, रवायत सही है। तो कुरान पाक का सवाब भी जो है वो मैयत को पहुंचता है। अब देखें इस पर इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह की मैं एक वाक्या नकल करता हूँ। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह एक जनाजे में शरीक थे और उस जनाजे में क्या वाक्या क्या पेश हुआ, कह रहे इब्ने हम्माद, वो कहते हैं अखबार निकाला कुंतु मा अहमद बिन हम्बर रहिमहुल्ला व मोहम्मद इब्ने कुदामा अल जौहरी, कि मैं इमाम अहमद बिन हम्बर रहिमहुल्ला और मोहम्मद बिन कुदामा जौहरी रहिमहुल्ला के साथ एक जनाजे में था। फलम्मा दुफिन अल मय्यितु, जब मय्यत को दफन कर दिया गया, जलसा राजुलुन जरीरुन, कि एक नाबीना आदमी जो है वो बैठ गया, यकराउ इंदल कब्री, कब्र के पास बैठकर कुरान पाक की तिलावत शुरू कर दी। फ़काल लहु अहमद, तो इमाम अहमद बिन हम्बल रहमहुल्ला ने उस शख्स को फरमाया जो कुरान पाक की तिलावत कर रहा था कब्र के पास, या हाजा ए फुलां इन्नल किराअता इंदल कब्री बिदातुन, के कुरान पढ़ना कब्र पर ये बिदात है। फलम्मा खरजना मिनल मकाबिर, वो कहते हैं जब हम मकबरे से कब्रिस्तान से बाहर निकले, मोहम्मद बिन कुदामा अली अहमद इबन हम्बल, तो मोहम्मद बिन कुदामा ने इमाम अहमद बिन हम्बल रहमहुल्ला से फरमाया या अबा अब्दुल्ला, ए अब्दुल्ला के बाप, इनकी कुनियत थी, मा तकूलु फी मुबशर अल हलबी, के मुहद्दिस मुबशर के बारे में आपकी क्या राय है। तो उन्होंने कहा सिकातुन, इमाम अहमद बिन हम्बल रहमहुल्ला ने फरमाया कि वो सिका मुहद्दिस हैं, काबिल एतमाद हैं। काला कतबत अनहु शैयन, उन्होंने कहा कि आपने उनसे कुछ हदीसें लिखी हैं। कुलतु नाम, उन्होंने कहा बिल्कुल मैंने उनसे हदीसें लिखी हैं। तो उन्होंने कहा अच्छा आप सुनिए, आप वो आपके उस्ताद हो गए, अपने उस्ताद मोहतरम से सुनिए। फ़अखबरनी मुबशरुन, मुझसे रवायत की मुबशर ने, अन अब्दुर्रहमान इब्ने अल आला अल लज्जाज अन अबीही अन्नहु औसा, के जब वो उनका इंतकाल होने लगा तो उन्होंने अपने बेटे को नसीहत की थी कि सूरह बकरा का शुरू और सूरह बकरा की आखिरी आयात जो है वो तुम पढ़ना। वकाला, और उन्होंने कहा था समेतु बुना उमर, मैंने हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला को सुना था, यूसी बिज़ालिका, वो इसकी वसीयत करते थे, यानी हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला ने भी इस चीज़ की वसीयत की थी कि जो है वो मेरी कब्र पर जो है ये चीज़ पढ़ी जाए, कुरान पाक पढ़ा जाए। तो जब इमाम अहमद बिन हम्बल रहमहुल्ला ने ये बात उनकी सुनी तो फ़काल अहमद, तो इमाम अहमद बिन हम्बल ने कहा इरजे फ़कुल लिर्राजुल यक़रा, एक शख्स को कहा कि आप जाइए और उस आदमी से जो कुरान पाक की तिलावत कर रहा था कब्र पर, आप उसको जाके कह दीजिए कि तू अब पढ़ ले भाई, ये बिदात नहीं है, ये बिदात नहीं है। तो कुरान पाक कब्र के नज़दीक पढ़ना ये इसलिए है कि कब्र वाले को उससे उन्स हो और कब्र वाले को उससे फ़ायदा हो। ये अल अमर बिल मारूफ व नहीं अनिल मुनकर अबू बकर बिन खल्लार रहमतुल्लाह किताब जिल्द अव्वल सफ़ा 294 पर। अब एक और रवायत, वहाँ उसी किताब में एक और रवायत है, हसन बिन सबा कहते हैं यकूल सअलतु शाफ़ई रहिमहुल्ला अनिल किरात इंदल कुबूर, मैंने इमाम शाफ़ी रहमहुल्ला से पूछा कि कब्र पर कुरान पढ़ने के बारे में, तो आपने आप इमाम शाफ़ी रहमहुल्ला ने फरमाया ला बा सभी,
कि इसमें कोई हर्ज नहीं है। अब इमाम अहमद बिन हम्बल रहमहुल्ला, इमाम शाफई रहमहुल्ला, ये बड़े किबार मुहद्दिसीन में से भी थे और फुकहा में से भी हैं और आइमा अरबा में से भी इनका शुमार होता है, लाखों अहादीस के हाफिज हैं। तो उनका नज़रिया यही है कि कुरान जो है वो मैयत को नफ़ा देता है। अच्छा, एक और रवायत इसी किताब से, अल अमर बिल मारूफ से, वो क्या, अनिशाबी, इमाम शाबी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ये ताबईन में से हैं, कानत इल अंसार इज़ा मात लहुम मैयतुन इख्तलफू इला कब्रिही यकराउना इंदहुल कुरान। जब अंसार मदीना में से कोई शख्स फोत होता तो ये कब्र पर तशरीफ़ ले जाते और वहाँ जो है वो कुरान पाक की तिलावत करते। तो ये मामूल था कि वहाँ कुरान पाक की तिलावत की जाए जिससे मैयत को उन्स पैदा होता है और मैयत को उससे नफ़ा पहुँचता है। हज़रत इब्राहिम से पूछा गया तो उन्होंने कहा, ला बास बिकिरातिल कुरान फिल मकाबिर, कुरान पढ़ने में कब्रिस्तान में कोई हर्ज नहीं है, इससे कब्र वाले को फ़ायदा ही होता है। मररतु अला कब्री उख्तिन ली फ़करातु इंदहा तबारका वलम्मा युज़कर फ़ीहा फ़जा अनी रजुलुन फ़काला इन्नी रअयतु उख्तक फिल मनाम तकूल जज़ल्लाहु अखी अन्नी खैरन। अब ये देखें, एक वाक़या लिखा है कि हज़रत जरवी रहमतुल्लाह अलैह वो कहते हैं कि मैं अपनी बहन की कब्र से गुज़रा तो मैंने कब्र के पास जो है तबारक अल्लाजी पढ़ी, तबारक अल्लाजी पढ़ी। तो मेरे पास फिर एक आदमी आया और कहने लगा कि मैंने ख्वाब में आपकी बहन की ज्यारत की थी, तो वो कह रही थी अल्लाह ताला मेरे भाई को जजाय खैर अता फरमाए, कदिन तफा तो बीमा करा, कि मेरे भाई ने यहाँ आकर जो कुरान पढ़ा है, तबारक अल्लाजी पढ़ी है, तो मुझे उससे बहुत नफ़ा हुआ, मुझे उससे बहुत नफ़ा हुआ। तो कुरान पाक के पढ़ने से मैयत को नफ़ा होता है। इसी तरह हजरत खताब हसन बिन अलहैसम काला काना खताब यजी उनी व यदुहु माकूदतुन व यकूल इदा वरतुल मकाबिरा फ़करा कुल हुवल्लाहु अहद। उन्होंने फरमाया कि जब तू कब्रिस्तान से गुजरे तो ये पढ़, कुल हुवल्लाहु अहद वजअल सवाबहा लि अहलिल मकाबिर, और इसका सवाब जो है वो मैयत कब्रिस्तान वालों को पहुंचा दे। इसी तरह एक और वाक्या, बेशुमार वाक्या जो है वो मुहद्दिसीन ने नकल किए हैं। इसी तरह एक और वाक्या कि एक शख्स जो है वो कब्रिस्तान में गया और जो है वहाँ तिलावत की, तो ख्वाब में फिर देखा गया कि वहाँ के मुर्दों को जो है उसकी तिलावत करने से जो उस फ़ायदा हुआ और अल्लाह ताला ने उन मुर्दों को जो है वो नफ़ा पहुँचाया। तो ये अहादीस, कुरान पाक की आयात, अहादीस और आसार से और ताबईन और आइम्मा से ये बात साबित हो रही है कि मैयत को नफ़ा पहुँचता है ज़िंदा लोगों के जानी और माली इबादत से, या जानी माली दोनों इबादतें हों तो उनकी नफली इबादत से मैयत को नफ़ा पहुंचता है, इसमें कोई शक नहीं है। इस पर आइम्मा का इत्तिफाक भी है। इमाम तहावी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अकीदा तहाविया में के दुआओं और सदका से मैयत को नफ़ा पहुंचता है, ज़िंदा की दुआ से मुर्दा को नफ़ा पहुंचता है। इमाम नसवी रहमतुल्लाह अलैह भी यही फरमाते हैं। अलामा इबन तैमिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अल्लामा इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह क्या फरमाते हैं, वो उन्होंने मजमूअल फतावा में, फतावा इब्ने तैमिया में 10 असबाब बयान किए हैं कि गुनाहों के बख्शिश के 10 असबाब हैं। उनमें से वो फरमाते हैं, अस्सबबुर राबिउ अद्दाफिउ लिल इकाब दुआउल मुमिनीन मुमिनीना लिल मुमिनी, ईमान वालों की दुआ करना ईमान वाले के लिए, मिसलु सलातिहिम अला जनाजतिहिम, ये भी गुनाहों के बख्शिश का ज़रिया होता है, जैसे उस पर नमाज जनाजा पढ़ना वगैरह, ये इसमें चीज़ शामिल है। फिर उसके बाद पांचवा सबब लिखते हैं, सबबुल खामिसु मा यअमलु लिल मय्यित मिन अमालिल बिर, के जो काम मय्यित के लिए नेकी के अमाल में से किया जाता है, कस सदकाति व नहविहा, जैसे सदका और सदके जैसे नफली इबादात करना, दुरूशी पढ़ लेना और ज़िक्र अज़कार कर लेना, कुरान पाक की तिलावत करना, फ़ा इन्ना हादा युन तफ़ाउ बिही,
और इससे जो है वो मैयत मुंतफे होती है बिनुसूस सुन्नति सहीहति सरीहति, के इसमें सुन्नत सहिया सरिया यानी सुन्नत से साबित है, सही अहादीस से साबित है। व इत्तिफाक आइम्मती, और इत्तिफाक आइम्मा से साबित है। व कज़ालिक अल-इत्क, और इसी तरह गुलाम आज़ाद करना मैयत की तरफ से। वल हज्जी, और हज करना। बल कद सबत आइंदहु फिस सही यानी अन्नहु कालम मात वाले ही सियामुन सामानहु वलीहु, बल्कि वो कहते हैं कि सही है इनमें बुखारी मुस्लिम में रोज़े का सवाब पहुँचना भी जो है वो मैयत के लिए साबित है। और इस आयत से इस्तदलाल करना व अलैसा लिल इंसान इल्ला मा सा, वो कहते हैं इस आयत से इस्तदलाल करना दुरुस्त नहीं है, इस आयत से इस्तदलाल करना दुरुस्त नहीं है। और वो उसकी दो वजह उन्होंने बयान फरमाई। एक वजह वो कहते हैं वाहदुहुमा अन्नहु कसबता बिन नसूस मुतवातिरा व इजमाई सलफ उम्मती, उनके नसूस मुतवातिर अहादीस से ये साबित है और इजमाई उम्मत से साबित है। अन्नल मुमिना यंतफियु बिमा लैसा मिन साजिही, के मोमिन उन चीज़ों से भी मुंतफे होता है, मैयत उन चीज़ों से भी नफ़ा हासिल करती है जो उसने काम नहीं किए होते, जैसे का दुआ इल मलाइकाती, मलाइका की दुआ, व इस्तिगफार हिम लहू, और मलाइका मुसलमानों के लिए इस्तिगफार करते हैं तो उससे भी मैयत को नफ़ा होता है, जैसा कि कुरान पाक में आता है अल्लदीना यहमिलून अलअर्श व मन हौलहू युसब्बिहून बिहमदि रब्बिहिम व युमिनून बिही व यस्तगफिरून लिल्लदीना आमनू। अब ये दुआ जो है कुरान पाक की आयत से वो इस्तदलाल कर रहे हैं कि मैयत को नफ़ा होता है। वह दुआ उन नबी जीना, और नबियों की दुआओं से, वल मुमिनीना और ईमान वालों की दुआओं से, व इस्तिगफारहिम उनके इस्तिगफार से जो है वो मैयत को नफ़ा पहुंचता है। का दुआ इल मुसल्लीना लिल मैयती, जिस तरह नमाजी जो है वो मैयत के लिए दुआ करते हैं। वलीमन ज़ारू कब्रहु मिनल मोमिनीन, और जो जो लोग कब्रों की ज्यारत करने आते हैं और वो फिर मैयत के लिए दुआ कर लेते हैं तो उसका भी नफ़ा मैयत को पहुंचता है। ये इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ये सारी बातें फरमा रहे हैं। फतुल कदीर में, फतुल कदीर की मैं इबारत यहाँ पेश करना चाहता हूँ, वो ये फ़हाज़िहिल आसारु वमा कबलहा, वो कहते उन्होंने फतुल कदीर में आसार से और अहदीस से साले सवाब को साबित किया, और फिर उसके बद उन्होंने लिखा है फ़हाज़िहिल आसार वमा कबलहा वमा फ़ि सुन्नति ऐज़न मिन नहविहा अन कसीर इन कद तरकनाहु लिहालि तूलि यबलुगु क़द्र अल-मुश्तरक बैन अल-कुल्लि वहुवा अन्न मन जअला शैय्यन मिन अस-सालिहात लिग़ैरिही। कह रहे हैं ये किताब व सुन्नत से साबित है कि जो कोई शख्स नेक काम करता है, नफ़ाहुल्लाहु बिही मबलगत तवातुरी, तो उसका नफ़ा मैयत को पहुंचना ये मुतवातिर अहादीस से साबित है और ये हद तवातुर तक पहुंच गया है। वकज़ा माफ़ी किताबिल्लाह ताला मिनल अमर बिद्दुआई, इसी तरह ये किताबुल्लाह से भी साबित है मैयत को नफ़ा पहुंचना वालदैन के लिए, जिस तरह उन्होंने मिसाल दी। वक़ुर रब्बिर हम हुमा कमा रब्बा यानी सगीरा, एक बात उसी तरह फरिश्तों का इस्तिगफार करना जैसा कि पहले मैंने आयत पढ़ी, और फिर और इसी तरह जो मैंने शुरू में सबसे पहले आयत पढ़ी थी उस ऐसे इन्होंने इस्तदलाल किया, और इसी तरह वो कहते हैं वकीहिमुस्सय्यिआत, ये आयत भी कतईयुन फी हुसूलिल इंतिफाई बि अमलिल गैरी, के दूसरे के अमल से मैयत को नफ़ा पहुंचना ये कतई सबूत है, इसमें कोई शक नहीं है, इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं। तो ये सारे जो है वो सारे तो नहीं, बहरहाल दलाइल का खुलासा जो है वो मैंने अल्हम्दुलिल्लाह किताब व सुन्नत से आप हजरात के सामने रख दिया है, और आखिर में दुआ है कि अल्लाह जल्ला शानू हम सबको सिरात मुस्तकीम पर गामजन रहने की तौफीक नसीब फरमाए, और शकूक और शुबहात से बचने की तौफीक नसीब फरमाए, और आखिर में गुजारिश करूँगा कि ये बात जहन नशीन फरमाएँ कि मसले के अहले सुन्नत वल जमात जो कि हनफी, मालिकी, शाफी और हम्बली हैं, ये अहले हक के चारों मसलक हैं, और इन मसालिक की बुनियाद किताब व सुन्नत पर है, खुसूसन हमारे पाको हिंद में, क्योंकि फ़िका हनफी मुतवातिर है और फ़िका हनफी ये सही दीन का नाम है, फ़िका हनफी सही दीन का नाम है, फ़िका हनफी कोई इस्लाम के मुकाबले में नई चीज़ नहीं बल्कि किताब व सुन्नत की सही तशरी का नाम है और सही दीन का नाम है।
और फिका हनफी पर किताब अहले सुन्नत वल जमात फिका हनफी पर अमल करना, ये असल दीन पर अमल करना है। इस पर जो लोग एतराजात करते हैं, जो गैर मुकल्लिदीन मुल्हिदीन और दीगर हजरात जो है वो सरासर जो है वो शकूक और शुबहात सिर्फ पेश करते हैं, और उनके एतराजात की हकीकत जो है बैते अनकबूत की भी तरह नहीं है कि जिस तरह मकड़ी का जाला होता है, उस उतनी भी उनकी हैसियत नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत वल जमात अहनाफ के पास किताब व सुन्नत से दलायल जो है वो साबित हैं। वो अगरचे आम आदमी को उन दलायल का इलम नहीं होता, याद रखें कोई भी मसला हो उसमें याद रखें अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत वल जमात अहनाफ के पास उसके दलायल मौजूद होते हैं, और वो बगैर दलील के कोई भी मसला नहीं है। तो अल्लाह जल्ला शानहू हम सबको किताब व सुन्नत पर चलने की तौफीक अता फरमाए और अहले सुन्नत वल जमात से वाबस्ता रहने की तौफीक अता फरमाए। इसी पर अल्लाह ताला हमें शहादत की मौत अता फरमाए, और इसी पर अल्लाह जल्ला शानहू हमारा अहले सुन्नत वल जमात के साथ हशर फरमाए। अल्लाह ताला हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।